ITVP किचन सर्विस 2025 फ्री मॉक टेस्ट नंबर 7 है। आज दोपहर आपको 12 बजे मिलने वाला है, जो कि क्या है कि आपका 1 अटेम्प्ट ये आपका टेस्ट रहने वाला है। इसमें केवल आप एक बार टेस्ट दे सकते हो और इस टेस्ट की सहायता से अपने स्कोर को बूस्ट कर सकते हो। ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स को इस टेस्ट से जोड़ना है। अभी डाउनलोड करना है कुमार एस के सर मोबाइल एप्लीकेशन, जिसके अंदर आपको फ्री मॉक टेस्ट और पेड टेस्ट सीरीज है वो आपको मिल जाएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।